India is known for the richness of medicinal plants. As per the Indian system of medicine and Ayurveda, we have very important medicinal plant from the family Nectigenaceae, Boerhaavia, named after Dutch botanist and physician Boerhaave Hartman, as Boerhaavia genus. Under the family Nectigenaceae, family Nectigenaceae or 4 o'clock family was erected by Antoine Laurent Jussu, and this is the family to which our Bougainvillea belongs. And once upon a time, the Nectigenaceae family was also named as Bougainvilleaceae. Presently, the Boerhaavia has about 100 species, and they are almost cosmopolitan in distribution. And Boerhaavia diffusa is very common in Jammu Shivaliks, and everybody is well conversant with its medicinal properties, therapeutic properties. Locally named as Itsit in Dogri and Punarnava in Sanskrit. Punarnava itself signifies rejuvenating herb, which rejuvenates the functioning metabolism of the body, immunomodulatory, rich in iron, calcium, very useful for jaundice and even for the urinary troubles. So Boerhaavia diffusa is well known to all of us. But the plant is prostrate in habit, and it has medullary bundles, unique anatomy, wood anatomy. But today in the SQUAST campus, Agriculture University, Chatha campus, we have stumbled upon another species of Boerhaavia, which is Boerhaavia erecta. So you see, these are the plants, cut plants, as it is growing as a weed in the campus, and local gardener has almost harvested it, cut it as a weed. But this is a medicinal plant and is having the properties very similar to Boerhaavia diffusa, but this is Boerhaavia erecta. Here the leaves are much longer and they are ovate, and more important character is the club shaped or you can say the obovate kind of fruits which are growing in clusters. Another unique feature of the Boerhaavia genus is the presence of accessory fruit. The fruit is not developed solely from the ovary, but even the accrescent other parts are also part of the fruit. So this is considered as a kind of accessory fruit, or fruit which is composite in nature. And the unique oblong nature of the fruit in case of Boerhaavia erecta is itself a diagnostic character. So this particular plant is usually first ever report from the Jammu Shivaliks, and we will be able to see another species which was located near 17 miles in the Salmadi village. So we are going to that spot where we will see another species of Boerhaavias, Boerhaavia chinensis, and presently placed in another genus, Comicorpus, as Comicorpus chinensis. That is also called as Mahapurnarnaba. So that will also be located today. आज हम आए हैं सलमेरी गांव में, और मेरे साथ हैं बाटनी के हरीश दत्त जी, और साथ में साजन ठाकुर भी हैं, और यहाँ के एक लोकल जो बाशिंदे हैं जिनका नाम है शंभू राम जी, ये नागरमल जी के भाई हैं। और नागरमल जी वो शख्स हैं इस गांव के, इस इलाके के, कि जिनको जड़ी बूटी के बारे में काफी ज्ञान है। और पिछली बार जब हम आए थे तब हमने एक ऐसी इट्सिट की ही एक स्पीशीज नई यहाँ पे देखी थी, और उसी को देखने आज दोबारा हम आए हैं। तो ये इट्सिट जो है, इसके कितने हसीन फूल हैं, गुलाबी रंग के फूल हैं, बड़े बड़े फूल हैं, और इनके जो कांड हैं, अपने स्टेम्स हैं, स्टेम्स भी लंबी 2 मीटर 3 मीटर 4 मीटर ये ऊंचाई पे फेंस के ऊपर चढ़ी हुई हैं। और इनके जो फूलों को हम देख रहे हैं, जैसे पीछे तो ब्रैंकड़ है और उसी की बैकड्रॉप में ये फूल जो गुलाबी फूल ये हैं, पुनर्नवा के, संस्कृत में बुराविया को कहते हैं
पुनर्नवा और इसी का डोगरी नाम है इटसिट। तो जो एक आम पुनर्नवा है संस्कृत की, बहुत ही इम्पोर्टेंट मेडिसिन प्लांट, वो तो बोरहाविया डिफ्यूसा है, जो तो हर एक जानता भी है और उसकी सब्जी भी खाई जाती है और उसके हम पकौड़े भी बना सकते हैं और जॉन्डिस के लिए, पीलिया के लिए, लिवर के लिए, किडनी के लिए, मूत्र रोगों के में काफी उपचार होता है। और जितने भी आयुर्वेदा के लोग हैं वो भली भांति परिचित हैं पुनर्नवा से, जो है बोरहाविया डिफ्यूसा। लेकिन ये दूसरी स्पीशीज है, ये इसकी रिपोर्ट जम्मू में बहुत कम है, बहुत ही कम लोकेशन पे ये मिलती है। और सलमेरी का गांव इसके लिए विख्यात है कि 17 माइल्स के पीछे ही ये गांव है और बगल में बड़ा अच्छा तालाब है और बरगद और पीपल के पेड़ हैं और यहाँ पे ये इस वक्त फ्लावरिंग में है और फ्रूटिंग भी इसकी हुई है। अगर हम गौर करेंगे, ध्यान से देखेंगे, तो इसके जो फ्रूट्स हैं उसके ऊपर थोड़ा स्पाइनी नेचर है, फ्रूट्स के ऊपर छोटी छोटी स्पाइन्स हैं। ये शायद इसीलिए आप कुछ बॉटनिस्ट ने इसको यहाँ से अलग करके, बोरहाविया से अलग करके इसको नई जीनस कॉमिकॉर्पस में डाल दिया गया है। तो कॉमिकॉर्पस चाइनेंसिस इसको कहते हैं, इसको कहते हैं ये चीन से आई हुई है पुनर्नवा या एटसेट, और चीन के आने के कारण ही शायद इतनी ज्यादा हमें दिखाई नहीं देती है। तो ये सलमेरी गांव में हमें ये मिली है, तो आज हम इसी की खोज में निकले हैं डॉक्टर हरीश दत्त और साजन ठाकुर जी के साथ, और कोशिश कर रहे हैं क्या ये नई रिपोर्ट तो नहीं है। लगता तो यही है कि आज तक शायद इसके बारे में हमारे बॉटनिस्ट की नजर नहीं पड़ी है। हालांकि भारत में कई जगहों में ये मिलती है सेंट्रल इंडिया में, लेकिन यहाँ पे ये यूनिक इसकी जो है पहली ही रिपोर्टिंग हम सोचते हैं। इससे पहले जो हमने स्क्वाश में देखी तो उसमें स्पाइनी फ्रूट नहीं थे, एंथोकार्प किस्म का एक फल होता है, तो क्योंकि ये पूरा जो फ्रूट है वो ओवरी से डेवलप नहीं होता, बाकी पार्ट्स ऑफ द फ्लावर्स भी उसमें शामिल हो जाती है, इसलिए एंथोकार्प बोला जाता है। तो ये बोरहाविया की खास पहचान है कि इसका फल जो है एक किस्म का एक्सेसरी फ्रूट है। तो ये देख रहे हैं आप जो पत्ते हैं, पत्ते इसके इतने लंबे नहीं है जितने के हमने बोरहाविया इरेक्टा के देखे थे, उससे थोड़े इतने लंबे तो नहीं है, लेकिन जो गोलाकार हैं थोड़े, हालांकि हैं तो ओवेट ही, लेकिन जो बिल्कुल हमारी बोरहाविया डिफ्यूसा जो है उसमें पत्ता थोड़ा इससे भी छोटा रहता है और थोड़ा गुलाई पे होता है, एक पत्ता बड़ा और एक पत्ता छोटा। हालांकि वो वाली चीज इसमें भी थोड़ी सी देख सकते हैं कि दो दो पत्ते तो हैं, पर एक पत्ता बड़ा और दूसरा छोटा कोई खास फर्क नहीं है, ऑलमोस्ट हम कहेंगे बराबर बराबर ही है, कोई इतना ज्यादा डिस्टिंक्शन नहीं है, वो झड़ जाते हैं वो वाले जो है। और ये फूल जो है आप देख रहे हैं, खास बात क्या है कि इसकी स्टेमन जो है ना, स्टेमन बाहर निकली हुई है, दे आर एक्सर्टेड फ्रॉम द कोरोला, कोरोला से बाहर एक गुच्छा ज्यादा निकला हुआ है जैसे बेनी जैसी बालों की, सामने हमें दिख रहा है इसकी स्टेमन बाहर निकली हुई है और ये भी खाई जा सकती है। और इसके जो हमारे आयुर्वेदा के जो है पंडित वो बोलते हैं महापुनर्नवा, तो डोगरी में कहना होगा तो हम इसको कह सकते हैं बड्डी एटसेट। तो बड्डी एटसेट का जो पहली हैबिटेट है जहाँ पे ये जब भी हम आए, क्योंकि पेरिनियल नेचर है, मरती तो है नहीं, हर मौसम में आपको ये मिलेगी, और ये कॉमिकॉर्पस चाइनेंसिस कहें या बोरहाविया चाइनेंसिस कहें या महापुनर्नवा कहें या बड्डी एटसेट कहें, ये यहाँ का यूनिक प्लांट है और मेडिसिनल प्लांट भी है। इसकी रूट्स आई डिजीज के लिए, जॉन्डिस वालों को भी दी जाती है, लिवर टॉनिक भी है, किडनी ट्रबल्स के लिए, ये बहुत इम्पॉर्टेंट जो मेडिसिनल आयुर्वेदा का ड्रग है। बोरहाविया डिफ्यूसा हो या ये वाला बोरहाविया चाइनेंसिस या बोरहाविया इसको कहें हम कॉमिकॉर्पस चाइनेंसिस महापुनर्नवा बड्डी एटसेट, तो ये हमको मिली है। और कितनी बड़ी है, 4 फुट 6 फुट ऊंची है और इस वक्त इसकी जो रूट्स हैं बहुत ही स्पाइनी हैं। तो ये खास प्लांट हमको सलमेरी गांव में मिला और आज हम इसी की खोज में इधर आए थे और बहुत ही बढ़िया साइटिंग इसकी फ्लावरिंग में है ये इस वक्त, और फ्रूट्स भी बन चुके हैं। और फ्रूट्स को अगर ध्यान से देखेंगे तो कहीं ना कहीं इसकी स्पाइनी नेचर है, क्योंकि हवा भी तेज है तो थोड़ा सा हम फोकस करने में भी दिक्कत आ रही है, लेकिन ये बोरहाविया वो है। और बोरहाविया का जीनस का नाम जो है एक डच बॉटनिस्ट फिजिशियन बोरहावे हरमन उनके नाम से है, और ये फैमिली निक्टेजेनेसी को बिलोंग करता है जिसमें गुलवासी भी आती है और बोगनविलिया भी आता है। तो ये यूनिक प्लांट जो है आज हमारी ट्रीटा का हिस्सा है। हाँ, ये शंभू राम जी आप बता रहे थे इस पेड़ के बारे में जो इधर झाड़ के रूप में है, कि ये डोगरी च दसो ए बारे च कुछ बोलते हैं डुगारन, डुगारन
अच्छा ये ज्यादा ऊंट खाते हैं या बकरी खाती है? अच्छा ऊंट या बकरी ज्यादा खाती है, ठीक। इसका हमारे जो बुजुर्ग थे ना, हाँ, उस टाइम पैसा नहीं था तो इसका नीचा बनाते थे, चारी तंबाकू पीते। अच्छा ना ना, इसकी इस टाइम में सुराख करते थे, कैसे करते थे? गरम आप बोल रहे तार, इसको ऐसा करना, सूखे छोड़ना, तो फिर इसमें तार गर्म करके अच्छा खींच लगाना, जहाँ होगा जॉइंट जॉइंट जाने पर होगा, बीच में खाली होगा। अब आना ऐसी बात, ये एक्चुअली यहाँ पे बंद होगा, यहाँ पे बंद होगा, नो नोड खुलना, बीच में नहीं, इनको हम नोड बोलते हैं, तो बीच में खाली होगा, नोड से बंद होगा। सलमेरी गांव में हम आए हैं और ये शंभूराम जी ने एक बड़ी नई यूटिलाइजेशन इस जारी की बताई। ये कह रहे हैं कि इसमें आगे ही सुराख होता है, अगर थोड़ा फोकस करेंगे तो ये बताएंगे, ये देखो सुराख है इसमें, और अगर गर्म गर्म तार लेके इसमें से निकालते हैं तो ये गुरगड़ी जो जारी है वो उसका जो नीचा है वो इसका बनाते हैं। ये एक ट्रेडिशनल इनपुट हमको पहली बार मिली, इस प्लांट की जो प्लांट है ये बोटानिकल गार्डन में लगा है और इसको बोटानिकल बाटरी में क्लेरोडेंड्रम क्लोमाइडस और अरबी भी कहते हैं, और अग्निमंत्र के रूप में इसको 10 मूल में इस्तेमाल करते हैं, जो आयुर्वेदा की 10 जड़े हैं उसमें ये प्लांट भी एज ए सब्स्टिट्यूट ऑफ अग्निमंत्र है, क्लेरोडेंड्रम क्लोमाइडस। लेकिन यहाँ पे लोकल लोग जो हैं ये बता रहे हैं, शंभू राम जी और इनके भाई नागरमाल जी ने मुझे पहले बताया था कि इसको डोगरी का जो नया नाम है वो है जो डुगारण, तो डुगारण की ही जो गाड़ियां हैं यहाँ पे ऐसे फ्रेंड्स लाइव में लग चुकी है, और एक और जैसे शंभूराम जी ने दी कि इसके ऊंट को जरूर डाला करते थे, लेकिन ये मवेशी जो गाय भैंस हमारी नहीं खाती, लेकिन ऊंट तो इसको खा लेता है इसके पत्ते, और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट आयुर्वेदिक श्रब है। जो मैंने एक और जगह देखी लगी हुई वो दूसरी जगह है बूढ़ा सलाथिया, तो बूढ़ा सलाथिया में भी लगी हुई है और सलमेड़ी गाँव जो विजयपुर में है और यहाँ पे भी हमको ये पुरानी झाड़ी जो है लगी हुई मिलती है। इसका मतलब हमारे बुजुर्गों को इसका नॉलेज था और उन्होंने कहीं ना कहीं इसको इंट्रोड्यूस किया है और प्रिजर्व करने के लिए एक लाइव हेज के रूप में आप दिखा पा रहे हैं। सबसे बड़ी एरोमेटिक की है, इसमें है एरोमेटिक तो है ही थोड़ी बहुत, और सफेद रंग के फूल निकलते हैं, लेकिन इसमें काफी ज्यादा गंध है, तीव्र गंध वाला प्लांट है, तो एरोमेटिक हम मान सकते हैं। तो क्लेरोडेंड्रम फ्लेमाइडस जो है बेसिकली अग्निमंत्र, अग्निमंत्र जो है प्रेमना प्रेमना सेरेटिफोलिया, जहाँ अभी हमने उनसे बात की तो एक अग्निला भी उन्होंने बताया, प्रेमना लैटिफोलिया या मिक्रोनेटा जिसको कसीर भी कुछ लोग बोलते हैं, तो वो भी एक किस्म का अग्निमंत्र की ही है, लेकिन अगर वो ना मिले तो दिस इज वेरी गुड सब्स्टिट्यूट ऑफ अग्निमंत्र, तो है अर्निंग इसको बोलते हैं, और क्लेरोडेंड्रम फ्लेमाइडस और डोगरी नाम है इसका डुगारण। तो ये शंभू राम जी का नॉलेज है और इस तरह से ये इन्होंने हमें इनपुट दी प्लांट की, और डॉक्टर हरीश दत्त जी भी हमारे बीच में है, मैं लगता आप काफी ज्यादा इसके आप रिसर्च करना चाहूंगे। रूट ही 10 मूल बने, 10 मूल जड़ों के ज्यादा महत्व दिया गया, रूट सी होती है, तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिप्लेक्टेड 10 मूल श्रब हम कह सकते हैं इसको, अग्निमंत्र संस्कृत में इसको ऐसे हिंदी में अर्नी कहते हैं, और टुकारण जो है बड़ा इंटरेस्टिंग नाम है जो नागरमल जी ने और आज शंभू राम जी ने हमको बताया, तो ये बहुत अच्छा लगा हमें सलमेरी गांव में आके, तो इस तरह का ट्रेडिशन नॉलेज हमें प्रिजर्व करके रखा है, सिर्फ नॉलेज ही नहीं आपने पौधों को भी अपने बाढ़ में शामिल करके रखा है, तो लाइव हेज का भी ये काम है। तो साजन आपको शुक्रिया, और आपको भी मुझे लगता है नई चीज बिल्कुल सर बिल्कुल जी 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 जी